अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं ABS न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बसीर अब्दुल्ला। आइए बढ़ते हैं एक अहम खबर की तरफ। नाज़रीन, देखा जा रहा है कि कांग्रेस की हुकूमत आए जब से कुछ ऐसे कवानीन पर सख्ती के साथ कार्रवाई की जा रही है जिसे सोचकर और सुनकर या फिर देखकर हैरानगी भी हो रही है। और इसी के ज़िमन में अगर बात करें तो हैड्रा ग्रुप की भी बात करेंगे, जो हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड डिजास्टर मॉनिटरिंग एंड प्रोटेक्शन की जानिब से आए दिन गैर कानूनी जमीनात पर कब्जा किए गए और बड़े बड़े महलात बनाए गए अफराद पर बुलडोजर की कार्रवाई की जा रही है। तफसीलात के मुताबिक आपको एक बड़ी खबर ये भी बता दें कि बुलडोजर अब उस शख्सियत के मकाम पर लगा जहां पर लोग उन्हें एक नहीं दो नहीं बल्कि लाखों उनके शायकीन हैं। जी हां, आपको बता दें कि तेलुगु फिल्म स्टार के मशहूर अदाकार नागार्जुना के एक फंक्शन हॉल को भी आज बुलडोजर लगाकर मुनहदिम कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक बताया जाता है कि हाल ही में हैदरा के फिल्म अदाकार नागार्जुना के एन कन्वेंशन सेंटर के खिलाफ शिकायत मौसूल हुई, जो माधापुर में वाक़ मौजूद थी। शिकायत में कहा गया कि तोमकुंटा में एक तालाब की 3 एकड़ अराजी पर यह कन्वेंशन सेंटर बनाया गया है और इसके साथ ही हुकाम ने हफ्ते की सुबह से ही इन्हेदामी कार्रवाई शुरू कर दी। हैदरा ने गुज़िश्ता चंद दिनों से हैदराबाद में गैर कानूनी तामीरात पर खुसूसी तवज्जो देना शुरू की है और इसी ज़िमन में मुख्तलिफ मकामात पर अपनी कार्रवाई का भी आगाज कर दिया है। और जैसे ही गैर कानूनी इमारतों की तफसील हासिल होते ही 24 घंटे के अंदर उस पर बुलडोजर की कार्रवाई की जा रही है। हाल ही में BRS के कारगुजार सदर और साबिक वजीर KTR का भी समझा जाना वाला जनवाड़ा फार्म हाउस भी गैर कानूनी ढांचा करार देते हुए इसे मुनहदिम करने की तैयारी की गई थी। ताहम यह मामला अदालत से रुजू हुआ, जिसकी वजह से ताखिर हो रही है। बहरकैफ इस तरीके से अब गैर कानूनी तरीके से जो भी अब जमीनात पर कब्जा करेंगे, तालाब, नदी या कुंटे पर जो भी जमीनात है या उस पर तामीरात है, अब उसको हैदरा की जानिब से अपने कब्जे में ले लिया जाएगा।